Yes, as you have been able to see, the aim is, that is the term one portion practical, and that is to show experimentally that carbon dioxide given out during respiration. Okay, beta. Then you write down the materials required, soak the sprouted branches. After that, you further proceed. Beaker, you write down beaker. Then, obviously, we need then conical flask, you write down conical flask. आप लोग भी साथ में लिखते रहेंगे अपनी कॉपी में. कॉनिकल फ्लास्क, देन यू राइट डाउन डेलीवरी ट्यूब. डेलीवरी ट्यूब, ओके. वी विल टेक वाटर आल्सो, कॉमा वाटर, लिटिल बिट ऑफ स्टेन, एस टी ए आई एन, जस्ट यू राइट डाउन स्टेन ओनली. Stain. Okay. Then comma. Write down then. Corp. C O R P. Corp. We need. I will show you all these things. Corp. Then comma. You write down cotton. Moist cotton we need. Moist cotton. इसको हम कहते हैं भीगा हुआ जो cotton होता है, moist cotton. Then we need materials required में और एक तरह देखने दो. Soap हो गया, एक तरह का delicate हो गया, conical flask हो गया, KOH, the most important thing, protection hydroxide. KOH, comma, test tube. Test tube. ठीक है? इतना हो गया आपका materials required. Full stop. Then after that, theory we will discuss. Just यहाँ तक आप लोगों ने अगर सबने लिख लिया है तो फिर आगे हम लोग proceed करेंगे theory पे और procedure पहले आप लोगों को समझाएंगे. Welcome to our composite lab class. And this is our experiment to show that experimentally to show that carbon dioxide is given out during respiration. As you must have written the materials required given over here, and just I want to see that whether you people are writing or not. Start writing. I want to see that you people are writing whatever written on the board or not. That is the first protocol of the lab, that when you are coming to the lab, you must write the aim written on the board and the materials required. Okay, I think you people are writing. I know some of the people are writing, and बाकी जो नहीं लिख रहे हैं वो आप लोग लिखना स्टार्ट करेंगे. वेरी गुड, यू पीपल आर टू गुड. आप लोग बहुत अच्छे हैं. यू नो हाउ टू मेंटेन द डिसिप्लिन ऑफ द लैब, इजंट इट? वेरी गुड. द सेटअप वी हैव, यहाँ पे जो हमने सेटअप रखा है वो सेटअप पे भी हम लोग बात करेंगे, आपको उसका भी प्रोवाइड करेंगे. बहुत सारे हमारे स्टूडेंट्स हैं जो कि ऑनलाइन में तो थे बट ऑफलाइन में वो नहीं हैं. कोई बात नहीं है, ऑफलाइन में जो बच्चे नहीं हैं उन लोग के लिए ये वीडियो जा रहा है, एंड दे विल सी दैट वॉट आर द प्रोटोकॉल्स वी हैव टू फॉलो इन द कंपोजिट लैब. आई थिंक जो भी मैं आपको अभी एक्सप्लेनेशन दूंगी, जो भी सेटअप मैप दूंगी, उसके बाद आपके पास जो भी डाउट्स होंगे वो आप लोग बताएंगे मुझे, पूछेंगे मुझे. आप लोग एक बार देख सकते हैं, ठीक है? यू पीपल आर डन विद द एम एंड द मटेरियल्स रिक्वायर्ड, से यस और नो. ओके, यू आर हैविंग एनी डाउट रिगार्डिंग एम एंड मटेरियल रिक्वायर्ड? एनी ऑफ द स्टूडेंट हैविंग डाउट रिगार्डिंग एम एंड मटेरियल रिक्वायर्ड, प्लीज से इट टू मी. नोबडी इज हैविंग डाउट. ओके, वेरी गुड. My dear students, you all are too good. You are maintaining the discipline of the composite lab. That is the most important thing in the composite lab. Okay. So we will proceed in the next part. What we will do about the experiment and all. Okay. So thank you. Experiment, as we have discussed just now, the aim, that is to show experimentally that carbon dioxide is given out during the process of respiration. So for the process of respiration, what I have taken here, the soap seeds I have taken here. And these soap seeds are basically sprouted. You can able to see these soap seeds we have taken. Okay. And these are sprouted. Sprouted we have to take. Why we have taken the sprouted seeds? We used to ask in the Viva also. We have sprouted seeds so that they can do the process of respiration. Isn't it? The normal seeds will not do that. The process of respiration these seeds will show. We have asked in Viva. Okay. ठीक है, हो गया. देन आई हैव टेकन हियर द कॉटन. यू विल जस्ट कीप दिस कॉटन, सम ऑफ द कॉटन, मॉइस्ट कॉटन यू विल कीप एट द बेस ऑफ दिस कॉनिकल फ्लास्क. ठीक है, इसको करके देखते हैं कि कैसे सेटअप
सेटअप प्रैक्टिस आप लोग देखो अभी, बाकी चीज़ें तो जैसे कि फिर एक्सपेरिमेंट देखने के लिए या तो वेट फॉर द 45 मिनट्स, तो 45 मिनट्स के बाद हम लोग आके देखते हैं कि हाँ सही में हो रहा है कि नहीं, कैपिलरी एक्शन हमें देखना है कि होता है कि नहीं, ठीक है। व्हाट आई हैव टेकन द सोप्ड कॉटन आई टेकन, देन आई विल कीप इट एट द बेस, यहाँ पर लोग इस तरह से okay, then after that what we will put, we will put some of the grams which over it, like this. और ले लेते हैं हम लोग, थोड़ा ज़्यादा अच्छे से रेस्पिरेशन हो, ठीक है, ऐसे then. Next thing is that, आपने यहाँ पे materials required में एक चीज़ आप लोग को लिखा है KOH, isn't it? Potassium hydroxide. What is the role of potassium hydroxide? That is again most important question of the bio voice. That is carbon dioxide, sorry, this KOH, potassium hydroxide. This helps in the absorption of carbon dioxide which releases out during the process of respiration. When it will, when we will keep it for some time, now what it will do? It will do the process of respiration, okay? And that respiration when it will do, then obviously carbon dioxide it will release out. कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करेगा ना बच्चों, ऑक्सीजन लेना, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज आउट करना, आइदर हम हो या फिर हम हो, एनिमल्स हो या फिर प्लांट्स हो, दे विल डू दैट द सेम प्रोसेस। सो हम लोग KOH लेंगे, KOH ऑब्वियसली वी विल टेक इन दिस टेस्ट ट्यूब एंड विद द हेल्प ऑफ अ थ्रेड वी विल पुट इट इनटू द पॉलीमर फ्लास्क, लिटिल बिट ऑफ KOH वी विल टेक एंड विद द हेल्प ऑफ थ्रेड वी विल जस्ट हैंग इट इनटू द पॉलीमर फ्लास्क। समझ में आ रहा है आप लोग को? आई होप समझ में आ रहा होगा। इस तरह से इसको हम लोग डाल देंगे इसमें, ठीक है। ये टेस्ट ट्यूब थोड़ा सा हमें और छोटा लेना चाहिए, पर ठीक है, हम इसे भी किसी तरह से कोशिश करते हैं कि कर दें। अब इतना सेटअप आप लोग को क्लियर हो गया बच्चों, एकदम अच्छे से क्लियर हुआ है ना, कैसे मैंने किया, ठीक है, क्योंकि आप लोग का जो टर्म वन का प्रैक्टिकल हम लोग लेंगे तो ऑब्वियसली आप लोग को ये सारी चीज़ें हम लोग पूछने वाले। अब हम क्या करेंगे, इसका एक एंड, ये क्या लिया मैंने, डिलीवरी ट्यूब विद द कॉर्क फिक्स एट द वन एंड, द अदर एंड इज फ्री, डिलीवरी ट्यूब विद द कॉर्क फिक्स एट द वन एंड। अब इसे हम इसमें फिट करेंगे, इसे हमें टाइटली पैक करना है, तो दूसरा एंड का क्या करना है, है ना, एक बच्चा मुझे हेल्प करेगा, इस बीकर को हाफ भर के दो आप मुझे, हाफ भर के देना, ठीक है, और थोड़ा सा, ठीक है। एक्चुअली हम लोग ने लाइफ प्रोसेस जब पढ़ा बच्चों, तो एक प्रोसेस पढ़ा, दैट प्रोसेस इज ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट। अच्छा, ऐसे क्वेश्चन ही पूछ रहे हैं आप लोगों से, अगर शायद आप लोग आंसर करो घबराना मत, द नेम द टिश्यू विच हेल्प्स इन द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ वाटर इन केस ऑफ प्लांट्स, व्हाट द टिश्यू इज नोन एज, एनी वन ऑफ यू, वेरी गुड, सर उसको पता है, ऑब्वियसली बहुत इजी से क्वेश्चन था, ठीक है। मैंने क्या बताया कि टाइटली पैक होना चाहिए था, ये टेस्ट ट्यूब जो है अगर और छोटा होता बहुत अच्छे से टाइटली पैक होता, बट हम इसी में आप लोगों को करने की कोशिश करके देखेंगे कि हाँ ये हो रहा है कि नहीं। तो अभी फिलहाल हमें इन चीज़ों की जरूरत नहीं है, इसको भी हम साइड कर देते हैं। जहाँ भी बच्चों आप लोग प्रैक्टिकल करते हो ना, हमेशा एक चीज़ ख्याल रखोगे, आज या कल कभी भी आप लोग की लाइफ में ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखना है कि बहुत नीट एंड क्लीन होना चाहिए आपका प्लेस, द वर्क ऑफ प्लेस जो कि आप कर रहे हो, जहाँ पर भी आप प्रैक्टिकल परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है। तो इस तरह से इसको हम रखेंगे, इसको थोड़ा सा और पूरा सेट करने की कोशिश करते हैं, ये थोड़ा सा इनसाइड हो जाए। KOH का क्या रोल है, तब तक कोई मुझे दोबारा रिपीट करके बता सकता है, व्हाट इज द रोल ऑफ KOH, थोड़ा सा जोर से, हाँ बोलो, यस, ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन द कार्बन डाइऑक्साइड विल बर्न दैट अब्सॉर्ब विद द हेल्प ऑफ KOH। सो वेन इट विल अब्सॉर्ब द KOH, अब चलो इसको ऐसे ही है, मतलब जो सेटअप है उसी में करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जितने भी हमारे कुछ स्टूडेंट हैं आप देखोगे, तो अब इसमें क्या करना है, हमें थोड़ा सा हमें देखना है, एक्चुअली वाटर हमने क्यों लिया, हम दिखाना चाहते हैं एसेंट ऑफ सैप बच्चों, एसेंट ऑफ सैप इज द प्रोसेस ऑफ मूवमेंट ऑफ द वाटर थ्रू द सैलर एंड फ्रॉम द ग्रेविटी फ्रॉम द बॉटम टू द अपर सर्फेस ऑफ द पार्ट, अपर सर्फेस ऑफ द पार्ट दैट इज द प्लांट फॉर एग्जाम्पल ट्रीज, ठीक है। तो अब इसमें होना है तो हमें देखना है कैपिलरी एक्शन ऑफ ये ऑफिस, सो टू सी द कैपिलरी एक्शन दैट वेदर इट इज टेकिंग प्लेस ऑर नॉट, वाटर इज कलरलेस, नो यू कांट एबल टू सी द कलर ऑफ द वाटर, सो व्हाट वी विल डू, वी विल ऐड सम ऑफ द स्टेन फॉर दैट, आई एम डूइंग दिस इज जस्ट माय टिप,
सो दैट इससे क्या होता है कि आप लोग कैपिलरी एक्शन बहुत अच्छे ढंग से देख पाते हो, क्योंकि मेरा एक टिप है करने का तरीका इस एक्सपेरिमेंट में। कोई जरूरी नहीं कि आपको लिखा हुआ ये मिले, कुछ चीज़ें आप करते करते खुद से चेक कीजिए कर सकते हैं, लाइक दैट व्हाट आई एम डूइंग, आई एम ऑलवेज डूइंग। तो अब इसके बाद ये सेटअप हमारा पूरा तैयार है, ठीक है। अब ये समझो कि ये जब इसको पूरे सेटअप को हमें करीब करीब 45 मिनट्स के लिए, एक घंटा के लिए हमें छोड़ देना होता है। अगर हम एक घंटे के लिए 45 मिनट्स के लिए इसको छोड़ते हैं तो हम मूवमेंट देखेंगे कहाँ पे देखेंगे मूवमेंट, हम लोग इस डिलीवरी ट्यूब में हम लोग मूवमेंट देखेंगे। किसका मूवमेंट देखेंगे हम लोग? हम लोग पानी का मूवमेंट होते हुए देखेंगे। आप लोग सबको समझ में आ रहा है, ठीक है। तो वाटर का मूवमेंट जो यहाँ पर हो रहा है, क्या किसी के पास आंसर है, थ्योरी से आंसर है कि क्यों ऐसा हो रहा है? दैट इज पॉसिबल बिकॉज ऑफ, क्यों हो रहा है मतलब एक्शन तो आपको मैंने अभी बोला कि कैपिलरी एक्शन है, बट ये मूवमेंट अपवर्ड की बहुत, हमने तो कुछ नहीं किया इसको, पूरे सेटअप का जिक्र था, हमने कुछ भी नहीं किया है। पानी अपनी आप आफ्टर 45 मिनट्स अभी आप लोग जाओगे, फिर मैं एक बार आपको और किसी पीरियड में बुलाऊंगी और फिर आप आके ऑब्जर्व करोगे कि हाँ सही में मूवमेंट हो रही है कि नहीं हो रही है, यू विल सी दैट, डोंट वरी अबाउट दैट। तो जो मूवमेंट होगी दैट इज बिकॉज ऑफ द वैक्यूम। एनीबडी हैविंग आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन? हमें आई से नोबडी इज द क्लियर एक्सपेरिमेंट तो कुछ नहीं, ठीक है बोलो, यू जस्ट सी आउट बस से आउट यही होता है कैपिलरी रिएक्शन ड्यू टू व्हाट हेयर व्हाट वी आर शोइंग, इवोल्यूशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड वी आर शोइंग। और ये सिर्फ सक्शन पुल ही नहीं दिखाता, ये आपको ये भी बताता है कि हाँ कार्बन डाइऑक्साइड गिवन आउट ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन, क्योंकि वो कार्बन डाइऑक्साइड कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, KOH कर रहा है। आई होप आपको समझ में आया, अगर नहीं समझ में आया तो हम लोग दोबारा आएंगे लैब में और फिर से हम लोग इस चीज़ को दोबारा भी करेंगे, ठीक है, और इसको ऑब्जर्व भी करेंगे, ऑब्जर्वेशन भी देखेंगे हम लोग, फिर हम लोग इसको और अच्छे से समझ पाएंगे। सो अभी ठीक है, अभी के लिए ठीक है। आप लोग कोई डाउट है तो आप लोग बोल सकते हो, क्योंकि मैंने भी जो अंदर चीज बोला है, क्योंकि अब तो हम लोग को सेटअप होने में टाइम लगा ना, अब तो मैंने बात ही नहीं। आप लोगों को कोई डाउट है तो आपके मन में कुछ नहीं, तो बाहर आ सकते।